मध्य प्रदेश छिंदवाड़ा में एक बहुत ही ट्रैजिक इंसिडेंट हुआ है, जहां पे करीब 10 से 11 बच्चों की मौत हो गई एक कफ सिरप पीने से। और जो कफ सिरप था उसका नाम था कोल्ड्रिफ, जो कि डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की गई थी। और उसको पीने के बाद ये छोटे बच्चे थे 1 से 5 साल, जिनमें किडनी फेलियर के सिम्टम्स आए और अनफॉर्चुनेटली दोस्तों करीब 10 से 11 बच्चों की मौत हो गई, जो बहुत ही ट्रैजिक, बहुत ही दुख वाली बात है। अब इसमें दोस्तों एक चीज़ जो मैं बताना चाहूँगा कि कई बार क्या होता है कि हम कफ सिरप जब खोलते हैं नई बॉटल, तो पूरी जब इस्तेमाल नहीं होती है तो हम उसे कई बार रख देते हैं कि हो सकता है हम उसे बाद में इस्तेमाल करें। और जब अगली बार कभी बच्चे बीमार होते हैं, हो सकता है 1 महीने बाद, 2 महीने बाद, तो कई बार ये टेंडेंसी होती है कि उसी पुरानी बॉटल की दवा बच्चों को देने का प्रयास करते हैं। तो दोस्तों मैं ये कहना चाहूँगा कि इस तरह की प्रैक्टिस ना करें। किसी भी दवा को एक बार आप खोल लें, खासकर जब छोटे बच्चे हों, तो उससे 1 महीने के बाद उसी दवा को न पिलाएं। बेहतर है कि आप नई दवा खरीदें, सील्ड खरीदें, क्योंकि कई बार ऐसा होता है जब आप दवा को खोल देते हैं तो उसमें कुछ टॉक्सिक पदार्थ एनवायरनमेंट से, बैक्टीरियाज हैं, बहुत तरह के वायरस हैं जो उसमें मिल सकते हैं और वो बच्चों को नुकसान कर सकते हैं। तो कभी भी ऐसा ना करें, ठीक है। कुछ रुपए खर्च करें, क्योंकि थोड़े रुपए खर्च करने से आप एक बड़ी ट्रेजेडी को बचा सकते हैं। तो इसीलिए सोच समझ कर दवा का इस्तेमाल करें, डॉक्टर से सलाह लें और कभी पुरानी दवाओं का इस्तेमाल ना करें।